रेस्टोरेंट में दो सड़क छाप गुंडे बैठे हैं, पर वहाँ तो बैठे थे इताची उचिहा और किसामी होशिकाकी। मैंने सुना कुछ वक्त पहले तुम और साबुसा आपस में टकराए थे। तुमने बिल्कुल सही सुना है। अब तो तुम्हें खत्म करने में और भी ज्यादा मजा आएगा। किसामे, बस रुक जाओ। अगर तुमने इस आदमी का सामना किया तो तुम्हें भारी